हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारा क्लास 7 का चैप्टर है ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स एंड एनिमल्स, उसके लेसन प्लान के बारे में कि उसे कैसे प्लान करेंगे हम। सबसे पहले लेसन प्लान के लिए हम स्टार्ट करते हैं ब्लैक बोर्ड एंट्रीज से। तो उसमें हम क्या करेंगे, लेफ़्ट साइड पे डेट, नेम ऑफ़ द स्कूल, पीपल, टीचर्स नेम, क्लास, सेक्शन, पीरियड लिखेंगे। राइट पे सब्जेक्ट, टॉपिक, सब टॉपिक, ड्यूरेशन। हमने इस चैप्टर को स्टार्ट किया है तो अभी बस हम टॉपिक लिखेंगे, सब टॉपिक नहीं। आफ्टर दैट जनरल ऑब्जेक्टिव्स, हर सब्जेक्ट के अपने कुछ ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। हमें हमेशा याद रखना है कि जो जनरल ऑब्जेक्टिव्स हैं वो हमेशा प्रेजेंट टेंस में होंगे। आपको पता है कि इस सब्जेक्ट को आप पढ़ा रहे हो तो ये सर्टेन ऑब्जेक्टिव्स ज़रूर पूरे होंगे स्टूडेंट्स में। ये आपको मैक्सिमम 5 लिखना होता है। तो यू विल राइट टू क्रिएट इंटरेस्ट अमॉन्ग स्टूडेंट्स इन बायोलॉजी, to develop logical and decision-taking power in students, to develop scientific attitude among students, to develop power of demonstration among students, to develop mental ability among students. Next, specific objectives. ये आपको हमेशा फ्यूचर टेंस में लिखना होता है। इसमें आप जो हेल्पिंग वर्ब्स यूज़ करते हो वो ब्लूम टेक्सोनॉमी के कैप डोमेन से होना चाहिए। यहाँ आप जो भी कंटेंट लिख रहे हो वो सारे टीचिंग पॉइंट्स आपके प्रेजेंटेशन में इंक्लूड होना चाहिए, आपको ये याद रखना है। ये भी आपको 5 लिखने हैं। तो आप लिखोगे स्टूडेंट्स विल बी एबल टू रिकॉल अबाउट सर्कुलेटरी सिस्टम, स्टूडेंट्स विल बी एबल टू एक्सप्लेन ब्लड एंड इट्स फंक्शन, स्टूडेंट्स विल बी एबल टू डिस्कस प्लाज्मा, स्टूडेंट्स विल बी एबल टू समराइज RBC and WBC, students will be able to conclude platelets. After that you will write टीचिंग एड्स, जिससे आप अपनी टीचिंग को इन्हांस करते हो या जो एड्स आपकी हेल्प करती हैं आपकी टीचिंग में। तो आप जनरल टीचिंग मटेरियल में लिखोगे चॉक, डस्टर, ब्लैक बोर्ड। स्पेसिफिक में आप लिखोगे चार्ट, मॉडल, पॉइंटर, रोलिंग बोर्ड भी आप लिख सकते हो। नेक्स्ट टीचिंग मेथड, बहुत सारे मेथड्स होते हैं लेकिन साइंस टीचिंग के लिए सबसे एप्ट मेथड लेक्चर कम डेमोन्स्ट्रेशन मेथड को ही माना गया है, तो आप वो लिखोगे। देन टीचिंग मैगजिम्स, ये आपको 2 लिखने हैं, जनरल टू स्पेसिफिक, नोन टू अननोन। नेक्स्ट इज़ प्रीवियस नॉलेज। आप जो टॉपिक क्लास में स्टार्ट करने वाले हो आपको वो स्टूडेंट के प्रीवियस नॉलेज के साथ लिंक करनी है। आपको पता है कि आप जो टॉपिक क्लास में पढ़ाने वाले हो वो आप डायरेक्ट ब्लैक बोर्ड पे नहीं लिख सकते या आप उसे अनाउंस नहीं कर सकते। यू हैव टू मेक श्योर कि वो टॉपिक आप बच्चों से निकलवाने की कोशिश करो। इसके लिए आपको इंट्रोडक्शन का क्वेश्चन बनाना होता है जो आप एक जेड पैटर्न में बनाते हो। बेसिकली जो क्वेश्चन आप करते हो उसका आंसर जो आएगा नेक्स्ट क्वेश्चन में वो आंसर इंक्लूड होना चाहिए। तो इंट्रोडक्शन के लिए हम यहाँ पे 3 सेक्शंस बनाएंगे, सीरियल नंबर, प्यूपिल टीचर्स एक्टिविटी, स्टूडेंट एक्सपेक्टेड आंसर। क्योंकि ये प्री प्लानिंग है तो आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि स्टूडेंट आपको ये आंसर करेंगे। तो आप पूछोगे व्हाट हैपन्स व्हेन यू गेट कट ऑन योर बॉडी, दे विल आंसर ब्लड फ्लोज आउट। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज़ ब्लड, दे विल आंसर फ्लूइड विच फ्लोज इन ब्लड वेसल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच सिस्टम इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फ्लूइड इन ह्यूमन बींग्स, एंड दे विल आंसर सर्कुलेटरी सिस्टम। आपको यही पढ़ाना था तो अब आप क्या करोगे, अपने टॉपिक को अनाउंस करोगे। सो है यू विल राइट स्टेटमेंट ऑफ एम और अनाउंसमेंट ऑफ द टॉपिक। सो स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट सर्कुलेटरी सिस्टम। नेक्स्ट इज प्रेजेंटेशन। यहाँ पे आपको 4 सेक्शंस बनाना है। टीचिंग पॉइंट, प्यूपिल टीचर्स एक्टिविटी, स्टूडेंट एक्टिविटी, ब्लैक बोर्ड वर्क। टीचिंग पॉइंट में आपने स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव में जो पॉइंट मेंशन करे थे उनको आपको अच्छे से एक्सप्लेन करना है। तो आप स्टार्ट करोगे सर्कुलेटरी सिस्टम। इन प्यूपिल टीचर्स एक्टिविटी आप लिखोगे ट्रांसपोर्ट मीन्स टू कैरी थिंग्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर। द बॉडी ऑफ एन ऑर्गेनिज्म रिक्वायर्स न्यूट्रिएंट्स एंड ऑर्गन टू कैरी आउट वेरियस लाइफ प्रोसेस। Waste products produced due to the various functions inside body also needs to be transported and removed. In animal body, these functions are carried out by an internal transport system called as circulatory system. It is the main transport system in human beings and animals. It makes food, water and oxygen available to every part of the body and helps in removing waste material. This circulatory system consists of blood, blood vessel and heart.
In students activity you will write, student will listen carefully. Blackboard work में आपको अगर कुछ important लग रहा है आप उसको लिख सकते हो या draw कर सकते हो. मैंने यहाँ पे circulatory system का definition लिखा है that it is the main transport system in human beings and animals. It makes food, water and oxygen available and helps in removing waste material outside body. जब आप क्लास ले रहे हो उसके बीच में बच्चों से क्वेश्चन करना बहुत ज़रूरी है ताकि उनका ध्यान टीचिंग में लगा रहे. तो आप बीच बीच में उनसे क्वेश्चन भी करोगे. यहाँ पे मैंने पूछा व्हाट डज ट्रांसपोर्ट मीन्स. इन स्टूडेंट्स एक्टिविटी आप लिखोगे उनका आंसर, टू कैरी थिंग्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. फिर आप उन्हें अप्रिशिएट करोगे, रीइंफोर्समेंट दोगे, तो आप यहाँ लिखोगे गुड. नेक्स्ट, ब्लड. It is a fluid tissue that flows in blood vessel. It is red in color and it flows through a network of tubes in whole body called blood vessels. In students activity you will write, students will listen carefully. Blackboard work में मैंने यहाँ पे लिखा है blood का definition, fluid that flows in blood vessel and red in color. Blood is pumped to every part of animal by heart. Blood consists 4 components: plasma, RBC, WBC and platelets. Plasma is liquid while RBC, WBC and platelets float in it. Next, functions of blood. It transports substances like digested food from small intestine to other body parts. It carries water, oxygen, CO2 during circulation. It also carries waste products like urea from liver to kidney for excretion in urine. In students' activity you will write, student will listen carefully. Plasma. It is sticky liquid part of blood which is pale yellow in color. It is 90% water and 3.5% common salt. It contains dissolved substance such as digested food, waste products and carry them from one part to another part of the body. In students activity you will write, student will listen and note down carefully. Blackboard work में मैंने यहाँ प्लाज्मा के बारे में लिखा है that plasma is sticky liquid part of blood, pale yellow in color and contains 90% water and 3.5% common salt. Question मैंने यहाँ पे करा है, blood consists of how many components in students activity? Student will answer 4. तो मैंने यहाँ पे लिखा good. Next, RBC. Red blood cells are red in color due to presence of a pigment called hemoglobin. It carries oxygen by binding with it. Hemoglobin is a red protein that binds with oxygen and transports oxygen to all parts of body and ultimately to cell. Students activity में student will listen carefully. मैंने blackboard work में RBC का full form लिखा है red blood cells. WBC. White blood cells fight against infection and protect us from disease. WBC eats up the germs like bacteria that cause disease. It also makes antibodies that fight against infection. The number of WBC is quite less than RBC. Question: what percentage of water plasma contains? The students will answer 90% water. Good. Platelets. Blood platelets are small, irregular fragments of special cells formed in the bone marrow. These are colorless and help in the clotting of blood in a cut or wound. If a cut or wound is made, the blood starts flowing from it. After some time, platelets plug out and bleeding stops due to formation of dark red clot. Student activity, student will listen carefully. अब आपने जो भी पढ़ाया था उसके पहले यू हैव टू मेक श्योर कि जब आप इवैल्यूएशन और होमवर्क कर रहे हो आपने जो भी पढ़ाया है आप उसे एक बार दोबारा रिवाइज कराओ. तो आप लिखोगे रिकैपिचुलेशन, जिसे हम पुनरावृत्ति भी कहते हैं. ये आप क्वेश्चन के फॉर्म में भी करा सकते हो या समरी के फॉर्म में भी. तो इन रिकैपिचुलेशन यू विल राइट, सर्कुलेटरी सिस्टम इज़ द मेन ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम इन ह्यूमन बींग्स एंड एनिमल्स. इट मेक्स फूड, water and oxygen available and helps in removing waste material outside body. Blood is fluid that flows in blood vessels and red in color. It is pumped by heart to every part and has 4 components: plasma, RBC, WBC and platelets. Plasma is sticky liquid, pale yellow in color and contains 90% water and 3.5% common salt. Red blood cells are red in color due to presence of a protein hemoglobin that binds oxygen and transports oxygen to all parts
White blood cells fight against infection, protect us from disease and also makes antibodies. After that evaluation, क्योंकि आपने जो भी पढ़ाया है इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप वो देखो कि बच्चों को कितनी हद तक समझ में आया है, तो आप क्या करोगे इवैल्यूएशन में बच्चों से क्वेश्चंस करोगे और ये सब अलग अलग तरीके के होने चाहिए. तो द फर्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑर्गन सिस्टम कैरीज ब्लड एंड ट्रांसपोर्ट इट टू ऑल बॉडी पार्ट्स. नेक्स्ट, ब्लड इज डैश विच फ्लोज इन द डैश. थर्ड वन, प्लाज्मा इज ऑफ विच कलर. फोर्थ क्वेश्चन, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ RBC. फिफ्थ, ब्लड प्लेटलेट्स हेल्प्स इन डैश. आफ्टर इवैल्यूएशन आपको होमवर्क देना है जिसमें एक ओपन एंडेड और एक क्लोज एंडेड क्वेश्चन होना चाहिए. यहाँ आप जो क्वेश्चन इवैल्यूएशन में पूछ रहे हो या प्रेजेंटेशन में, वो सेम क्वेश्चन आप होमवर्क में नहीं दे सकते. तो होमवर्क में आपने होमवर्क दिया फिल इन द ब्लैंक्स, जो कि एक क्लोज एंडेड क्वेश्चन के फॉर्म का है. ब्लड इज पम्प्ड टू एवरी पार्ट ऑफ एन एनिमल बाय डैश. Hemoglobin present in dash. WC eats up dash that cause disease. Blood platelets form in dash. Next open-ended question है, what are the components of blood? Explain. That's all about it. Hope आपको समझ में आया हो. अगर कोई भी query हो please let me know in the comment section. Thanks for watching. Please do like, comment, share and subscribe.